यहाँ पे मैंने बाइक लगा दी हुई है, अब वेट करते हैं भाई सांची के आने का। जैसे ही वो आके देखेगी ना, उसका रिएक्शन देखना क्या रहता है। जल्दी आओ, क्या कर रहे हो भाई, गर्मी है, कब से खड़ा हूँ मैं। A few moments later. ये क्या है ना। सो गाइस ऐसा लग रहा है हमारी बम्बल वापस आ गई है। ये देखो यहाँ पे लिखा भी है बम्बल भी। हाय हाय, इतना सुकून। गाइस ये देखो टट्टी रिएक्शन देती है ये।